بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اي ام اج جمشيد خان افريدي هيد اوف بريمير 645 كومبليت اردو ٹریننگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. یہ ہمارا فیس بک پیج ہے آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر اور یہ میرا بلاگ ہے. ٹھیک ہے, تو پچھلے لیسن میں میں نے آپ لوگوں کو ہیڈ آف پریمیئر کا تھوڑا سا سیٹنگ بتایا تھا کہ اس کی سیٹنگ کیسے کرنی ہے. ٹھیک ہے, تو ابھی میں آپ لوگوں کو ایک ویڈیو ہے میرے پاس جو کہ میں آپ لوگوں کو ایڈیٹنگ کرنا سکھاؤں گا. آپ اپنی شادی کی ہو یا کسی فرینڈس کی ہو یا گھر کی ہو, اس کو آپ کس طرح ایڈٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں. یہ جنم فلم گیا. ٹھیک ہے, میں نے ایک پروجیکٹ بنایا ہے اور اس کا نام بھی لکھا ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ای وی آئی فولڈر, اس میں میں نے کچھ ای وی آئی رکھی ہے. ٹھیک ہے, جو کہ اب آپ لوگوں کی اپنی چوائس ہے جتنے بھی ای وی آئی کلپ آپ یوز کر سکتے ہیں اس میں. ٹھیک ہے, اس کے بعد امیج ہے. میں نے فی الحال آپ لوگوں کے لیے صرف 10 امیج رکھے ہیں, آپ اپنی چوائس کے مطابق جتنا 50 رکھتے ہیں, 20 رکھتے ہیں, 30 رکھتے ہیں, میں آپ امپورٹ کر سکتے ہیں. اور دوسری بات, یہ بٹ میپ میں ہے, آپ جے پی جی میں بھی کر سکتے ہیں, یہ دونوں امپورٹ کر سکتے ہیں ایڈوب پریمیئر. اور اس کے بعد یہ ویڈیو ہے جنم, اور یہ کچھ مٹیریل ہے, یہ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو ایڈوب فوٹو شاپ میں بناؤں گا. ٹھیک ہے, اور یہ پی ایچ ڈی ہے, یہ بھی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو سکھاؤں گا کہ اس کو کس طرح بنانا ہے ایڈوب فوٹو شاپ میں. آپ پی ایچ ڈی بھی جتنا مرضی ہے آپ یہ بھی یوز کر سکتے ہیں, یہ آپ لوگوں کی اپنی چوائس ہے. ٹھیک ہے, میں نے فی الحال 3 میں یوز کر رہا ہوں اس میں. یہاں پہ میں لکھ لیتا ہوں مائی پروجیکٹ. ٹھیک ہے, پروجیکٹ. ٹھیک ہے, اور میرے پاس ایڈوب پریمیئر اوپن ہے پہلے سے. یہاں پہ میں آپ لوگوں کو میں نے بتایا اسے کریٹ, آپ بن کریٹ کر سکتے ہیں. اس کو میں ریمو کر لیتا ہوں, یہاں پہ لکھ لیتا ہوں اے وی آئی. یہاں سے میں امیج اور مٹیریل اور اس کے بعد پی ایچ ڈی. اچھا جی, ایک رہ گیا ایم پی جی. ایم پی جی ویڈیو لکھ لیتے ہیں. چلو اس کو میں تھوڑا سا سے اس کی آپ چھوٹا بڑا آئیکن کر سکتے لسٹ کو. ٹھیک ہے, فی الحال یہ ٹھیک. یہاں پہ میں ای وی آئی امپورٹ کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, جہاں پہ آپ پروجیکٹ رکھا ہے وہاں پہ جائیں. یہاں پہ آپ ایک ایک کو بھی سلیکٹ کر سکتے ہو, میں تو سارے اور سارے بھی ایک کٹھے بھی سلیکٹ کر سکتے. ٹھیک ہے, یہ آپ لوگوں کی اپنی چوائس ہے. اس کی میں اس طرح کر لیتا ہوں, اسے میں امیج رکھ لیتا ہوں. اب میں مٹیریل جہاں پہ وہ ویڈیو میں رکھ لیتا ہوں جہاں پہ میں ایڈیٹنگ کروں گا. یہاں پہ میں پی ایچ ڈی رکھوں گا. ٹھیک ہے, اوکے اوکے. ٹھیک ہے, اچھا جی, تو اب ہم کیا کریں گے, تو سب سے پہلے فائل میں, فائل کے بعد سیو ایز پہ جا کے
यहाँ इसको हम दे देते हैं जन्म जन्म जन्म, ठीक है। उसको वही पे सेव करेंगे यहाँ पे प्रोजेक्ट, ये हमारा प्रोजेक्ट सेव हो गया, ठीक है। अगर बिजली भी चली जाए तो वही से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये मैं आप लोगों को अभी खैर आगे आगे बताऊंगा। हाँ, सबसे पहले हम एमपीजी यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। और इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से छोटा कर लें, और इसको यहाँ पे राइट क्लिक करके मैंने आप लोगों को बताया थे सिंगल कर लेता, और इसको मैं ला दो, ठीक है। और यहाँ से इसको अपने राइट क्लिक करके इसको अलहदा अलहदा करना है, ठीक है। ये भी अलहदा हो गई है। ऐसे मैं अगर प्ले करूँ यहाँ पे, हम कोई इमेज यूज़ कर लेते हैं। ये तो मैं सिर्फ आप लोगों को तरीक़ाकार बता रहा हूँ, ठीक है। अपने इंशाल्लाह आप मुझसे अच्छा एडिटिंग करेंगे। इसको कर दो अल्फा चैनल, याद रखना है इसको अल्फा चैनल करना है, ठीक है। अभी हम वीडियो में कुछ एफेक्ट्स यूज़ करेंगे, इसको आपने यहाँ पे ड्रा कर देना है, ठीक है। ड्रा करने के बाद यहाँ पे मैं कुछ चेक कर लेता हूँ, अगर ये वाला मेरे ख्याल में ठीक रहे। अगर मैं स्टार्ट से प्ले करूँ आप चेक कर सकते, यहाँ पे हम कोई अच्छा जी, तो इसको इस तरह कर लेते हैं यहाँ से, इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, और यहाँ से ट्रांजिशन में जाता हूँ, ट्रांजिशन यहाँ पे मैं इसको ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा टाइम इस पे डबल क्लिक कर ले, मैंने से मैं कुछ कुछ यहाँ पे मैं कोई ईवीआई, ठीक है, ईवीआई आपने ऊपर रखनी है, ठीक है। और इसको अपनी चॉइस के मुताबिक रख सकते हैं, ठीक है। अब आपने क्या करते हैं, इस पे क्लिक करके यहाँ से सेटअप और यहाँ से स्क्रीन कर दे इसको। स्क्रीन करने के बाद इसको हम थोड़ा सा डैम करेंगे, ये इसके लिए आपने फेड एडजस्टमेंट टूल लेना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके इसको थोड़ा सा यहाँ, ठीक है, यहाँ से हो गया जी। अभी मैं पे हम कोई मटेरियल यूज़ कर लेते हैं, सॉरी या पीएसडी, वैसे मैं इसको रख लेता हूँ यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। हाँ, इसको मैं कर लेता हूँ थोड़ा सा यहाँ से। आप जितनी मर्जी इस पे राइट क्लिक करें, जितने भी ऐड वीडियो ट्रैक आप कर सकते हैं जी, आप जितनी मर्जी है कर सकते हैं, ठीक है। सिंपल इसे मैं आप लोगों को सिर्फ
इसको आपने क्या करना है, इस पर क्लिक करके और इसको अल्फा चैनल कर दे। इसको अब हम मोशन देंगे, मोशन देने का, ठीक है। ये इसको हमें तकरीबन 55, ठीक है मेरे ख्याल में। इसके लिए स्टार्ट यही से होगा और एंड एंड इसका इस साइड पे ख़त्म होएगा, ठीक है। थोड़ा सा इसको भी 56 कर लेते हैं, 55 सॉरी। इसके ऊपर एक और रख लेते हैं, इसको भी आपने अल्फा चैनल कर देना है और मोशन मोशन यही देना है, ठीक है। ये इस साइड से आएगा, थोड़ा सा मैं इसको भी 55 कर लेते हैं। इसका इस साइड पे ख़त्म होएगा 55। ओके और ये तो हो गया, ठीक है। अभी मैं अगर प्ले करूँ यहाँ से, हम एक और यहाँ से ऐड कर लेते हैं वीडियो ट्रैक को। यहाँ पे मैं ये सॉरी ये वाला यूज़ कर लेता। इसको आपने करना है अल्फा चैनल, अल्फा चैनल, और इसको मैं कर लेता हूँ यहाँ से, इसको बिल्कुल छोट 50 कर लेते हैं, या 45, ठीक है। नहीं यहाँ से आएगा, यहाँ से करके चेक कर लेते हैं। एक और ऐड कर लेते हैं वीडियो ट्रैक, अल्फा चैनल कर दे इसको, सेट पे जाएगा, ठीक है। 44, ओके। इसको हम थोड़ा सा डेम कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से इसको भी और ठीक है रहेगा, यहाँ से और दूसरे को भी डेम कर, चेक कर लेते हैं।
और अब आपने क्या करना है फ्रेंड्स, आपने कंट्रोल एस कर लेना है, ये सेव हो जाएगा, ठीक है। आप जितने भी काम करते हैं, मिसाल के तौर पर मैंने यहाँ से यहाँ तक कर लिया, ठीक है, इसको आपने यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि बिजली का भी कुछ पता नहीं चलता और कंप्यूटर भी कभी कभी हैंग हो जाता है, तो आप जितने भी काम करते हो सारा ज़ाया हो जाता है फिर, तो अपने याद रखना है कंट्रोल ऐसे, आप इसको बासानी जितने भी आप काम करते हैं उसको बार बार कंट्रोल एस क्या करें, तो अगर आपको बिजली भी जाए या कंप्यूटर हैंग हो जाए तो वहीं से ही स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको यह ट्यूटोरियल ज़रूर पसंद आएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखें, मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, अल्लाह ने के बाद।